क्या आपको भी बचपन में ये कहा गया है कि उंगली चटकाने से गठिया हो जाएगा? पर क्या आपने कभी सोचा है कि ये सच है या कोई अफवाह? भाई सच तो ये है कि ये आवाज हड्डियों के टकराने की नहीं होती, बल्कि हमारे जॉइंट्स के बीच एक लिक्विड होता है जिसे सैनुअल फ्लूइड कहते हैं। जब हम अपनी उंगलियों को खींचते हैं तो जॉइंट्स के बीच का स्पेस बढ़ जाता है, जिसकी वजह से वहाँ गैस के बुलबुले बनने लगते हैं, और जब ये बुलबुले फट जाते हैं तो पॉप वाली आवाज आती है। एक साइंटिस्ट ने तो 60 साल तक अपने सिर्फ एक हाथ की उंगली चटकाई, ये देखने के लिए कि क्या उसे गठिया होता है, पर उसे कुछ नहीं हुआ। लेकिन ध्यान रहे, अगर कोई उंगली चटकाते वक्त आपको दर्द हो तो वो गलत है, इसलिए बिना वजह जॉइंट्स पर जोर मत लगाना। क्या आपको भी ये आदत है? तो कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर करना।